दोस्तों क्या होगा अगर पेट्रोल इंजन के अंदर डीजल को डाला जाए तो आइए देखते हैं। दरअसल दोस्तों अगर पेट्रोल इंजन के अंदर डीजल को डाला जाए, हो सकता है कि इंजन स्टार्ट ही ना हो। अगर हो भी जाए तो उसका कार्य क्षमता बहुत ही ज्यादा कम हो जाएगा, क्योंकि दोस्तों जहाँ पर पेट्रोल -42 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर वेपर बन जाता है, वहीं पर डीजल 52 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर वेपर बनता है। कार्बोरेटर के अंदर जहाँ पर फ्यूल को इवेपोरेट किया जाता है और जो कि रूम टेम्परेचर में रहता है, वहाँ पर पेट्रोल तो बहुत अच्छे से इवेपोरेट हो जाएगा, लेकिन डीजल इवेपोरेट नहीं हो पाएगा और उस इंजन में कोई एयर फ्यूल मिक्सचर भी नहीं होगा और इसलिए इंजन काम भी नहीं करेगा। और अगर इंजन काम भी करे तो उसका एफिशिएंसी यानी कार्य क्षमता बहुत कम हो जाएगा। जब पेट्रोल इंजन में डीजल को डाला जाएगा तो कुछ ऐसा ही होगा।